बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके लिए खुश्क खांसी के लिए बेहद मुफीद और ज़बरदस्त किस्म का टोटका, उम्मीद करते हैं आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। ऐसी खुश्क खांसी जो आपको रात को सोने नहीं देती, उसके लिए आपने क्या करना है, सुबह शाम 1 चम्मच शहद में 6 से 7 दाने काली मिर्च पीस कर मिलाकर खाएं। इंशाअल्लाह खांसी में सुकून मिलेगा और इसके साथ साथ चंद दिनों के इस्तेमाल से खांसी भी ख़त्म हो जाएगी।